भाई बहुत मेहनत लगी है इसमें काटने में, क्योंकि ये आधी सूखी और आधी कच्ची है।
फिलहाल वैसे अपना शेल्टर बन चुका है। ये देखो भाई, अब मस्त अपना शेल्टर बन चुका है। तो अभी क्या करते हैं, थोड़ी बहुत लकड़े लाते हैं और यहाँ से बंद करने की सोचते हैं इसको।
तो ये बन चुका अपना गेट कंप्लीटेड। इसमें मुझे थोड़ी बहुत लकड़ियां ना यूं जो मेरे पे बची हुई है, तो ये मुझे ऐसे लगानी पड़ेगी इस पे। तो पहले क्या करते हैं दोस्तों, पहले पीते हैं यहाँ पे चाय। इसके अंदर एक अलग ही मजा आ रहा है। अब देखो रात को इसके अंदर कितना ठंडा होगा। हालांकि मैंने गेट बना तो दिया है और उसमें अभी मुझे कुछ घास फूस लगाने, तो पहले चाय पीते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों ये बुशक्राफ्ट कैंपिंग कैसे लग रही है आपको, ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। इसको काफी मेहनत लगी है दोस्तों इसको बनाने में, काफी 2 दिन लगे हैं मुझे इसको बनाते बनाते। अरे हाय, अभी जो मजा आने वाला है चाय पीने में ना। मजा आ गया। ये जो बिस्कुट पे चेरी लगी है ना दोस्तों, बचपन में हम इसके पीछे बहुत दौड़ते थे। जब मेला हला लगा करता था तो उस टाइम पे जो शॉपटी के ऊपर जब चेरी रखते थे ना, तो उनसे बोलते थे अंकल जी इसमें और रख दो चेरी।
तो फाइनली दोस्तों अपना गेट पर घास भी लग चुकी है और रात को यहाँ पर अब कोई दिक्कत नहीं है। जंगली जानवर भी यहाँ पर आने आने से पहले 10 बार सोचेगा कि इसके अंदर है क्या ऐसा, जाऊं नहीं जाऊं इसके अंदर। तो काफी मजेदार बन चुका है और इसके अंदर जाके देखते हैं कि कैसा लग रहा है। तो दोस्तों ये लग चुका अपना गेट, अब यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है। तो ये जो खुला है ना नीचे से, तो रात को सोते वक्त ये बैग को मैं यहाँ पे नीचे से लगा दूंगा जिससे कि अंदर हवा नहीं आ पाएगी। और आप जैसे तो पूरी घाट लग चुकी है और इसके अंदर अब मजा आ रहा है भाई। अब इसके अंदर ना थोड़ा गर्माहट सी होने लग गई है क्योंकि यहाँ से काफी ज्यादा हवा आ रही थी। तो अभी बाहर थोड़ा लकड़ा ढूंढते हैं और बाहर जलाते हैं आग, क्योंकि काफी ठंड हो रही है दोस्तों। बिना आग के तो रहना बहुत मुश्किल है आजकल। भाई साहब, तो दोस्तों ये लकड़ी काफी गीली हुई है क्योंकि यहाँ पर ना धूप नहीं है बिल्कुल भी। ओ भाई साहब, इस लकड़ी ने मेरी जान निकाल दी क्योंकि ये ना बिल्कुल दबी हुई थी यार। तो यहाँ पे जो घास थी ना वो भी मैंने डाल दी इसमें। तो दोस्तों बड़ी मुश्किल से ये आग जली है क्योंकि इस साइड में धूप बहुत कम है, तो लकड़ियां सारी गीली हो रही है। तो ये अभी मैं ले आया हूँ और तो इनको भी ना साथ में लगा देंगे जिससे ये जरा गर्म हो जाए और आग पकड़ ले।
और जब मैंने हरी सब्जी में कच्चा प्याज ऊपर से डाला है ना, तो इसका एक अलग टेस्ट आता है। तो ये सामने सलाद का भी काम कर लेता है और सब्जी भी प्यारी होती है। तो सब्जी बन चुकी है, बनाते हैं रोटी। तो ये बनी है सब्जी अभी। हाय, काफी मजा आने वाला है दोस्तों। दोस्तों हरी सब्जी में जो प्याज मैंने कच्चा डालना ऊपर से, तो उसका एक स्वाद एक अलग ही आ रहा है यार, मजा आ गया। और जो भूख लगी है ना अभी, सच में सब कुछ मीठा लग रहा है। अभी रोटी भी बड़ी मीठी लग रही है। ये प्याज का टेस्ट है ऐसा काफी अच्छा आता है हरी सब्जी में। हरी सब्जी पहले फ्राई कर लो, उसके बाद उसमें ऊपर से कच्चा प्याज डाल दो, एक अलग ही फ्लेवर आ जाता है। मजा आ गया। तो दोस्तों आप सभी लोगों को गुड नाइट, मिलते हैं सुबह मॉर्निंग में। और यहाँ पर रात को कितनी ठंड होती है वो आपको सुबह मॉर्निंग में पता लगेगा। कितना पाला गिरता है यहाँ पे, क्योंकि दोस्तों आजकल ऐसा पाला इतना सारा गिर रहा है ना, सुबह तक ऐसा लगेगा जैसे बर्फ पड़ी होगी। तो सुबह देखते हैं कि यहाँ पर क्या होता है। तो आप सभी लोग गुड नाइट। और ये लगा देते हैं अपना गेट यहाँ से, इससे शाम को कुछ खतरा नहीं रहेगा। गुड मॉर्निंग गाइस। ओ भाई, बादल, कल रात तो बादल लगे नहीं थे पहले स्टार्ट में, सब तारे लगे थे, लेकिन रात को जब बादल लगे ना, तो मुझे काफी अच्छी नींद आई यहाँ पे। क्योंकि पाला बिल्कुल भी नहीं गिरा है। तो ये मेरे
लिए काफी अच्छा रहा। अगर पाला गिरता तो मैं ठंड से काफी परेशान होता, लेकिन दोस्तों बादल लगे हुए हैं तो बादलों से ना मुझे राहत मिली है इसके अंदर, जिससे कि बिल्कुल भी पाला नहीं गिरा है। मैं आपको मौसम दिखाता हूँ। ये लगे हैं दोस्तों बादल, पूरा आसमान बादल से घिरा हुआ है। जो सुबह के टाइम में पाला गिर रहा है एकदम सफेद हो जा रहा है, तो वो नहीं हुआ है आज। अगर उतना पाला गिरता ना दोस्तों तो मुझे भी रात को यहाँ पर काफी ठंड होती है। तो दोस्तों इस कैंपिंग वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, जो चैनल में नए हैं प्लीज सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं आपको नई कैंपिंग वीडियो पे, तो तब तक जय देवभूमि, जय उत्तराखंड।